आप देख रहे हैं पश्चिम मेडिकल इन्फॉर्मेशन। तो आज हम बात करने वाले हैं खांसी कितने प्रकार की होती है और कौन सी खांसी में किस सिरप का इस्तेमाल करना चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, खांसी दो तरह की होती है। नंबर 1, सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ, जिसे हम नॉन प्रोडक्टिव खांसी के रूप में जानते हैं। और दूसरी होती है बलगम वाली खांसी यानी कि बेड कफ, जिसमें हमें प्रोडक्टिव खांसी के रूप में जानते हैं। तो दोस्तों, पहले बात कर लेते हैं सूखी खांसी के बारे में। दोस्तों, सूखी खांसी भी 3 तरह की होती है। पहली है खांसी में सिर्फ खांसी आती है, गले में खराश रहता है, हल्का सा आँखों में जलन होती है। ऐसी स्थिति में हमें डेक्सामेथासोन सिरप का इस्तेमाल करना चाहिए, जो कि दुकानों में बेनाडिल के नाम से आसानी से मिल जाती है। लेकिन साथ ही साथ एक और कंडीशन भी होती है। दोस्तों, खांसी के साथ नाक बहना और आँखों से पानी आना, गले में जलन होती है। ऐसी स्थिति में दोस्तों डेक्सामेथासोन रहेगा ही, उसके साथ साथ क्लोरोफेनिरामिन नाम के साल्ट में ऐड कर दी जाती है, जो कि हमारे नाक की बहने को और गले में जलन के आराम हो जाती है। इसके लिए दोस्तों जेडेक्स नाम की दवा दुकानों में आसानी से मिल जाती है। तो दोस्तों, दूसरी खांसी के बारे में हम आपको दूसरी वीडियो में बताऊंगा। अगर आपको वीडियो